अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, तुसीं वेख रहे हो ट्रैक्टर आ रहा है दरिया चो मिट्टी लैके 510 बलारस। तो उत्थे पहले पिछे भी खुबिया रहा है, उत्थे करके वो ट्रैक्टर सही कर रहा जगह। तो इत्थे हुण वेखो निकल आवे शायद, क्योंकि पानी होंदा है इत्थे, ट्रैक्टर वगैरह फस जाते हैं। ਅਸੀਂ ਵੇਖੋ पुल के उत्ते खड़े हैं। तो अजकल वैसे मतलब सर्दी है, दरिया सुक्या होया, ये छोटा दरिया है। तो इंडस रिवर इधर नाल है 2-3 किलोमीटर अगे, तो ये छोटा दरिया है।